हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू A24 नॉलेज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे WCR रेलवे पश्चिम मध्य रेलवे की रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो रेलवे है पश्चिम उत्तर मध्य रेलवे, इसमें अप्रेंटिसशिप के लिए आपको यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं, जो कि आपके सवारी डिब्बा पुनर्निर्माण कारखाना निशानपुरा के लिए रहेगा। और इसके लिए जो आप रजिस्ट्रेशन है वो 27 जनवरी से 26 फरवरी 2020 तक आप कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड जो भी आपको जानकारी चाहिए वो आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta.com पर। वहां पर जाकर आप इसके लिए डिटेल को चेक कर सकते हैं। यदि आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं। बात करेंगे कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो ये सेक्शन मिलता है न्यू रजिस्ट्रेशन का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद एक पेज आपके सामने ओपन होगा जो कि इसके रजिस्ट्रेशन के लिए है, इस फॉर्म को फिल करने के लिए है। अब यहाँ पर देखिए कुछ डिटेल जो आपको फिल करनी है। सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है ट्रेनिंग एबिलिटी। तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है आपके पास। एक है आपका 10th प्लस ITI आपके पास है, या फिर आपने 10th 50% मार्क्स के साथ, आपने 12th भी 50% मार्क्स के साथ प्राप्त की है और ITI आपने की हुई है। अब यहाँ पर देखिए अगर आप इस वाले सेक्शन को सेलेक्ट करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दो ट्रेड देखने को मिलेंगे। एक आपका सेक्रेटरी असिस्टेंट है, एक आपका कोपा है। यदि बात करें जो अदर आपके यहाँ ट्रेड रहेंगी वो 10वीं प्रणाली में आपको देखने को मिलेंगी। इसमें फ्रेंड्स आपको सभी तरह की जो भी आपकी ट्रेड है वो आपको मिल जाएगी। तो आप जिस भी ट्रेड में एलिजिबल है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ के सेक्शन को चूज कर सकते हैं। ये चूज करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट सेक्शन है वो है आपके आवेदक का पूरा नाम। तो आपका जो भी पूरा नाम है वो आप इस सेक्शन में लिखेंगे। ये लिखने के बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट सेक्शन है वो आपके पिता या पति का नाम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। तो पूरा नाम आपको यहाँ पर लिखना होगा। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है यहाँ से। उसके बाद आपका जो रिलीजन है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन या अन्य, वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो भी एज क्राइटेरिया है वो 21 जनवरी 2020 को काउंट होकर यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर है आपका जन्म स्थान। तो आपका देखिए जो भी बर्थ प्लेस है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो भी एक्टिव एंड वैलिड मेल आईडी है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। और ये ध्यान रखिएगा जो मेल आईडी और मोबाइल नंबर आप यहाँ पर फिल करेंगे ये बिल्कुल आपका एक्टिव एंड वैलिड होना चाहिए, क्योंकि आगे की जो फर्दर प्रोसेस होंगी वो आपको इन पर ही मिलेंगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखिए एक सेक्शन दिया गया है कि आपने पहले कभी रेलवे अप्रेंटिसशिप एक्ट के तहत कोई भी प्रशिक्षण लिया है या फिर नहीं लिया है। यदि फ्रेंड्स आपने यहाँ पर कर दिया, मान लीजिए आपने लिया है, तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे, यू आर नॉट क्वालिफाइड अलर्ट का आपको मैसेज मिल जाएगा। इसलिए अगर आपने यहाँ पहले कभी अप्रेंटिसशिप की है तो आप इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते। जैसा मैं हर बार कहता हूँ, अप्रेंटिसशिप एक बार होती है, बार बार आप इसको नहीं कर सकते, क्योंकि ये जॉब नहीं होती है, ये सिर्फ ट्रेनिंग होती है। इसलिए आप यहाँ पर इसमें नो करेंगे। इसके बाद है आपकी कैटेगरी ऑप्शन। तो आपकी जो भी कैटेगरी है, जनरल है तो जनरल सेलेक्ट कीजिए। अगर इसके अलावा आपकी कैटेगरी OBC है, SC है, ST है या फिर EWS है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड जो आपकी छाया प्रति, मतलब आपकी जो फोटोकॉपी है आपके कास्ट सर्टिफिकेट की, वो आपको सेल्फ अटेस्टेड करनी होगी, मतलब उस पर साइन करके उसको आपको अपलोड करना होगा। आपकी उपजाति का नाम, मतलब ये तो आपकी कैटेगरी हो गई, और आपकी जो जाति है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी, चाहे वो SC की बात करें, चाहे वो ST की बात करें, चाहे वो OBC की हम यहाँ पर बात करें। तो आपकी जो भी कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर डिटेल फिल करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे जो सेक्शन है वो है आपके शारीरिक रूप से विकलांग का। यदि फ्रेंड्स आप इस कैटेगरी में आते हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, और इससे रिलेटेड भी आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। और इसके बाद यहाँ पर जो विकलांगता का प्रकार है वो आप अपना यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप मान लीजिए इनमें से किसी भी सेक्शन में एलिजिबल है, नहीं मान लीजिए इसमें सेक्शन में आप विकलांग नहीं है, आप नन ऑफ दीज भी कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद कोई भी ऑप्शन आपका एक्टिवेट नहीं होता है, तो बस आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको संलग्न करने होंगे। नहीं है इस सेक्शन में एलिजिबल, आप नो कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर है कैटेगरी ऑप्शन, ये श्रेणी ऑप्शन है, क्लास ऑप्शन। अब यहाँ पर देखिए आप अफेक्टेड हैं या डिसेबल्ड एक्स एम्प्लॉय चाइल्ड है, या फिर आप चिल्ड्रन है एक्स एम्प्लॉयज के, या फिर सर्विंग चाइल्ड सोल्जर है, या फिर चिल्ड्रन ऑफ ऑफिसर है, या फिर एक्स एम्प्लॉय है, या इनमें से कोई भी नहीं है। आप यहाँ पर देखिए इन सेक्शन को सेलेक्ट करके इनकी डिटेल को यहाँ पर फिल कर सकते हैं, मतलब इनसे रिलेटेड आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। यदि आप इनमें से कोई में भी अगर एलिजिबल नहीं है, इनमें से कोई नहीं पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद है व्यक्तिगत पहचान चिन्ह। तो यहाँ पर आपका कोई भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है आपके चेहरे, हाथ, पैर पर, वो आप यहाँ दे सकते हैं। नहीं है आप यहाँ पर नो मार्क की एंट्री
कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका, क्या उम्मीदवार किसी सेवारत या अवकाश प्राप्त रेल कर्मचारी का पुत्र है या उस पर निर्भर है? तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। यदि आप निर्भर हैं तो नाम, उनकी पोस्ट का नाम, टिकट संख्या, अवकाश की तिथि, यदि मृतक है तो मृत्यु की तिथि और आपका संबंध जो है वो आपको बताना होगा। तो ये आपकी बेसिक डिटेल आपको फिल करनी होगी, नहीं तो आप यहाँ पर भी नो कर सकते हैं। अब आती है बात आपके एड्रेस की। तो देखिए, आप जहाँ के भी निवासी हैं वहाँ का स्टेट आप चूज करेंगे। उसके बाद आपका जो जिला है वो आप यहाँ से चूज करेंगे। आपका जो पूरा एड्रेस है वो फ्रेंड्स आप इस सेक्शन में फिल करेंगे और ये ध्यान रखिएगा ब्लॉक लेटर्स का आपको यूज यहाँ पर करना है। इसके बाद आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन क्या है वो आपको बताना है। आपका पिन कोड आपको बताना है। यदि आपका करंट और परमानेंट एड्रेस सेम है या कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है, आप यहाँ पर सेम एस पर क्लिक कर सकते हैं, ये आपका कॉपी हो जाएगा। यदि अलग अलग है आप मैनुअल एंट्री भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट सेक्शन है वो है आपकी शैक्षणिक योग्यता का, और इसके लिए फ्रेंड्स आपको प्रमाणित छायाप्रति भी संलग्न करनी होगी। सबसे पहले देखिए, आप 10th यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद स्ट्रीम का नाम आप यहाँ पर देंगे, तो आप ऑल जनरल सब्जेक्ट्स यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद आपके जो बोर्ड का नाम है वो आपको देना है। आपके उत्तीर्ण होने का वर्ष आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद आपकी पात्रता परीक्षा की स्थिति आपको बतानी है, पास या फेल, तो पास ही आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको कुल अंक की एंट्री करनी है, मतलब कितने नंबर का आपको ये पेपर हुआ था। इसके बाद आपके कितने नंबर आए हैं वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ये एंटर करने के बाद आपकी जो परसेंटेज है वो यहाँ पर आ जाएगी और उसके बाद आप यहाँ से इसको प्लस करेंगे। प्लस करने के बाद फ्रेंड्स से नीचे आएंगे आप, और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर दोबारा से फीटर जो हमने ट्रेड स्टार्टिंग में सेलेक्ट की थी, अगर आप एससीवीटी अप्रूव्ड है या फिर एनसीवीटी अप्रूव्ड है वो आप चूज कर सकते हैं। इसके बाद आपके स्ट्रीम का नाम आप यहाँ पर दे देंगे, आपके यहाँ पर बोर्ड का नाम दे देंगे, उत्तीर्ण होने का वर्ष आप दे देंगे, आपकी पात्रता परीक्षा आप यहाँ बता देंगे। इसके बाद आपके कुल अंक आपको बताने हैं, तो मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर भी एंट्री कर रहा हूँ। उसके बाद आपकी जो परसेंटेज है जैसे ही यह आएगी आप इसको प्लस कर देंगे। तो आप यहाँ पर जितनी भी डिटेल्स आपसे मांगी गई है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे और उनको नीचे आप ऐड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट सेक्शन वो है आपके यहाँ पर फोटोग्राफ और हस्ताक्षर का। अब यहाँ पर देखिए आपको एक फॉर्मेट दिया गया है, आप इस फॉर्मेट पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिए आप ये देख सकते हैं इस फॉर्मेट को। तो ये फॉर्मेट आपको फ्रेंड्स प्रिंट निकलवाना है, और प्रिंट निकलवाने के बाद इधर आपको यहाँ पर आपका थंब इंप्रेशन लगाना है, लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको लगाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फोटो लगानी है, उसके बाद यहाँ पर आपको साइन करना है, और उसके बाद फ्रेंड्स आपको स्कैन करके वहाँ पर अपलोड करना है। ये ध्यान रखिएगा, आपको यहाँ पर इसका प्रिंट लेकर ही आपको वहाँ पर इसको अपलोड करना होगा। और यदि आप पावर पॉइंट में या फिर आप मान लीजिए एमएस पेंट में या फिर आप फोटोशॉप में अगर आपको वर्क करना आता है, तो आप वहाँ पर भी जाकर इसको जो है स्क्रीनशॉट लेकर वहाँ पर भी इनको एडिट कर सकते हैं और जेपीजी इमेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। यदि आप इनमें परफेक्ट नहीं है तो फ्रेंड्स आप स्कैन करवा के इसको वहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको ये अपलोड करनी है, जैसे आपको यहाँ मिलता है फोटो अपलोड का, यू कैन अपलोड जेपीजी, GIF या फिर PNG इमेज। तो आपको यहाँ पर इनमें से कोई भी तरह की फोटो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। आप JPG करना चाहे, GIF करना चाहे, PNG फॉर्मेट में करना चाहे वो आप कर सकते हैं। और मैक्सिमम जो साइज आपको दिया गया है वो 200 KB आपको यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद फ्रेंड जब आप यहाँ पर अपने फोटो साइन और उसको जो स्कैन करके अब जब यहाँ पर लेंगे प्रिंट आउट में, तो आपको यहाँ पर एक सेक्शन मिल जाएगा जो कि आपके क्रॉप करने का। तो आप यहाँ पर इसको क्रॉप कर सकते हैं जितना भी साइज में आप इसको क्रॉप करना चाहें। तो आप ये ध्यान रखिएगा, ये तीनों सारी इमेज जो भी आपकी है वो आपकी एक साथ आ जानी चाहिए, और उसको आप अपने हिसाब से अकॉर्डिंग आप इसको क्रॉप कर लेंगे। और क्रॉप करने के बाद आप इस क्रॉप पर क्लिक करेंगे और आपको जो प्रीव्यू है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो मैंने अभी यहाँ पर थोड़ा ब्लर कर दिया है, आपको यहाँ पर फोटो जो है बिल्कुल क्लियर होगी जब आप इसको स्कैन करवाएंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे आना होगा, और नीचे आके आप यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे, और डिक्लेयर करने के बाद जो भी एक कैप्चा कोड है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। ये फिल करने के बाद फ्रेंड्स आपको नीचे जो इस सबमिट का बटन दिया गया है, आप इस सबमिट वाले बटन पर भी क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपके एक मोबाइल नंबर जो भी आपने यहाँ पर फिल किया होगा उस पर एक OTP जाएगी, और वो जो OTP आपको मिली है वो OTP फ्रेंड्स आपको यहाँ से वेरीफाई करनी होगी। यदि वो OTP नहीं आती है आपके पास, तो आपको यहाँ पर जो रिसेंट OTP का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके वो OTP आप दोबारा से मंगवा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये है आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड का। तो यहाँ पर देखिए आपको 10th की मार्कशीट, ITI की मार्कशीट और आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। अब जो ये अपलोड है वो आप JPG फॉर्मेट में, PDF फॉर्मेट में कर सकते हैं, और उसका साइज भी आपको 200 KB से कम रखना है। और यहाँ पर ब्राउज के माध्यम से आपकी जो भी फाइल है उसको आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये एप्लीकेशन फॉर्म है इसमें फ्रेंड्स आपने जो भी डिटेल अभी तक फिल की है वो सभी आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाती है। आप आराम से डिटेल को चेक कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स सबसे लास्ट में आप आएंगे, और सबसे लास्ट में आने के बाद आपको एक सेक्शन मिलता है प्रोसीड टू पे का।
आप इस सेक्शन पर क्लिक कर सकते हैं और आपकी जो भी एप्लीकेशन फीस लगेगी वो आप पे कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे आप नेट बैंकिंग यूज करना चाहें, आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड यूज करना चाहें, आप IMPS ऑप्शन यूज करना चाहें और UPI या वॉलेट यूज करना चाहें। सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है अगर आप नेट बैंकिंग यूज करें या फिर डेबिट या क्रेडिट कार्ड यूज करें, और जहाँ पर जो भी आपकी ऑप्शन हैं इसमें से आप किसी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं, क्योंकि ये आपका पेमेंट गेटवे होता है। आप इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को क्लिक करेंगे और उसके बाद अपना जो पेमेंट है वो आप कंफर्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए आपका जो डेबिट या क्रेडिट कार्ड है या फिर नेट बैंकिंग है उसकी डिटेल आप यहाँ पर भी फिल कर सकते हैं और अपने पेमेंट को कंफर्म कर सकते हैं। जैसे ही आपका पेमेंट कंफर्म होगा आप इसका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख पाएंगे, और ये फाइनल प्रिंट आउट नहीं निकल पाते हैं तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में ही लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इसके फाइनल प्रिंट आउट का लिंक भी चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इस वीडियो में मैंने आपको सभी डिटेल बताने की कोशिश की है कि कैसे आप यहां पर WCR रेलवे के अप्रेंटिसशिप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हमने बात की है। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा, और बाकी की जानकारी के लिए आप जा सकते हैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta.com पर। तो फ्रेंड्स ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए A24 नॉलेज एंड लास्ट। थैंक्स फॉर वॉचिंग।